أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وهو خير معين والعاقبة للمتقين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين Sorry. That's ولعنت الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك درود پڑھ دیجئے گا محمد وغیرہ نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرماتے ہیں کہ یا فاطمہ من صلی علیکی غفر اللہ له وألحقه بی یوم القیامۃ من الجنہ ظاہر یہ الفاظ ہے فرماتے ہیں کہ اے فاطمہ جو آپ پر صلوات بھیجتا ہے پروردگار اسے معاف بھی فرما دیتا ہے اور جنت میں اسے میرے مقام پر درجہ عطا فرماتا ہے حضرت سیدہ کائنات سے ان ایام کے اندر ہمیں یہ بھی پیغام لوگوں تک پہنچانا چاہیے کہ دیکھیں اگر پریشانیاں ہیں مشکلات ہیں تو آپ سیدہ کائنات کا واسطہ دیجئے ان کو وسیلہ بنائیے بنت رسول کا وسیلہ بنائیے دختر رسول کا وسیلہ بنائیے بذات الرسول کا وسیلہ بنائیے بی بی پاک دامن کو وسیلہ بنائیے خاتون جنت کو وسیلہ بنائیے یہ ہم بیان کریں گے تو بھی بہت کافی ہے انہیں سیدہ کائنات سے جوڑنے کے لیے اور اگر یہ جڑ گئے بیوی سیدہ کائنات سے تو ان کے مکتب سے بھی یقیناً جڑ جائیں گے ایک دعا ہے یقیناً آپ بزرگان نے سنی ہوگی کئی سارے بڑے بڑے علماء نے بیان کیا ہے شیخ بہائی نے اسے ذکر کیا ہے آغا جعفر مجتہدی نے اس دعا کو اور اس صلوات کو ذکر کیا ہے اسی طریقے سے ملا علی معصومی حمدانی نے ذکر کیا ہے شیخ قیومی نے اسے ذکر کیا ہے آیت اللہ مرشی نجفی نے باقاعدہ یہ کہا کہ اپنے واجب نمازوں کے قنوت میں اس صلوات کو پڑھا کرو وہ صلوات کون سی ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی فاطمہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک پروردگارہ تو صلوات اور رحمت نازل فرما حضرت فاطمہ زہرا پر ان کے والد بزرگوار پر ان کے شوہر نامدار پر ان کے پاک اولاد پر اور اس راز کے اوپر کہ جو ان کے اندر ودیعت کیا گیا ہے اور بطور امانت رکھا گیا ہے اتنی تعداد میں رحمت نازل فرما کہ جس کے احاطہ صرف تیرا علم کر سکتا ہو علماء نے ساتھ ساتھ یہ بیان کیا ہے کہ واقعاً یہ مجرب عمل ہے اور خود ہمارا ذاتی تجربہ بھی ہے پورے واقعے کو بیان نہیں کر رہا لیکن بہرحال بہت بڑی مشکل تھی اس کے اندر ہم نے خود بھی اس ذکر کو پڑھا ہے تو ہماری مشکل بھی حل ہو گئی علماء بیان فرماتے ہیں کہ اگر مشکل واقعاً بہت بڑی ہو زندگی موت کا معاملہ ہو تو اس صلوات کو 530 مرتبہ پڑھی ہے 530 ٹائمز اس صلوات پڑھ دیجئے گا ویسے جب تک یہ مشکل حل نہ ہو اس سے پہلے تک اسے 530 مرتبہ پڑھے اور اگر اس دن دیکھا آپ نے یا کچھ دنوں کے اندر دیکھا کہ ظاہری طور پر کوئی نتیجہ نہیں نکلا ہے اور پھر اور مشکلات کے اندر انسان گھرتا جا رہا ہے تو دوبارہ سے اس عمل کو دہرایا جا سکتا ہے پانچ
530 मरतबा उलमा ने क्यों बयान किया? फरमाते हैं कि इसलिए क्योंकि फातिमा अगर ता के साथ लिखा जाए यानी फातिमतु तो इसका अदद बनता है 530, इसलिए इस सलवात को 530 मरतबा पढ़ा जाए। दूसरी बात उलमा ने बयान फरमाई कि अगर मुश्किल बहुत बड़ी हो लेकिन ज़िंदगी और मौत का मामला ना हो, ऐसी बड़ी मुश्किल है, मिसाल के तौर पर काफ़ी देर हो गई है औलाद की शादी नहीं हो पा रही, काफ़ी अरसा हो गया है बेरोज़गार है इंसान, काफ़ी एक अरसा हो गया एक बीमारी के अंदर मुब्तला हो गया है, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है अलबत्ता वो बीमारी ज़िंदगी मौत वाली बीमारी नहीं है लेकिन एक बड़ी बीमारी, तब इस सलवात को 135 मरतबा पढ़ा जाए, 135 टाइम्स पढ़ा जाए। क्यों? इसलिए क्योंकि फातिमा अगर हे के साथ ख़त्म किया जाए फातिमा तो इसका अदद बनता है 135, इसलिए इसे 135 मरतबा पढ़ा जाए बीबी सैयदा के नाम की वजह से। मुल्ला अली मासूमी हमदानी, ये भी कोई मामूली शख्सियत नहीं है कि जिन्होंने इस दुआ को मुतारफ़ करवाया और कई लोगों के दरमियान इस दुआ को राइज किया। मुल्ला अली मासूमी हमदानी शेख अब्दुल करीम हायरी जो मौसिस है हौज़े इल्मे क़ुम थे उनके शागिर्द थे, बहुत जल्ल क़दर शख्सियत थे, बहुत बड़े आलिम दीन थे और बिलाखिर जब वो दर्जा इश्तिहाद पर पहुँचे अपने उस्ताद के इंतकाल के बाद तो लोगों ने उनसे तकाजा किया कि आप भी रिसाले अमलिया दीजिए, आप भी हमें तौज़ुल मसाइल प्रोवाइड कीजिए। तो उन्होंने उस ज़माने में बड़ा खूबसूरत जवाब दिया और ये जहाँ मोमिनीन के लिए लम्हे फ़िक्रिया है साथ साथ ख़ुद उलमा के लिए लम्हे फ़िक्रिया। उन्होंने बयान फरमाया कि ये जो तौज़ुल मसाइल की किताबें हैं ये रिसाले अमलिया है, ये खुम्स के माल से अगर छपता है, अगर सहम इमाम से छपता है, अगर बैतुल माल से छपता है तो मैं नहीं चाहता कि खुम्स के माल को मेरी तौज़ुल मसाइल छापने में सर्फ किया जाए, इसलिए ज़रूरत नहीं है। अभी बहुत सारे उलमा मौजूद हैं, मराजिन मौजूद हैं, मेरी तौज़ुल मसाइल की ज़रूरत नहीं है, लोग उन उलमा की तरफ रुजू कर सकते हैं, लिहाजा वो उन उलमा की तरफ रुजू फरमाएं। अगर कोई वाकई ये कहता है कि मैं ही उसके लिए इस ज़माने का आलम हूँ तो वो इख्तलाफी मसाइल मुझसे दरियाफ़्त करने के लिए आ जाएं, बाकी ख़ास इसके ऊपर अखराजात बर्दाश्त करने की ज़रूरत नहीं है और मोमिनीन का माल इस मकाम पर लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये शख्सियत थी मुल्ला अली मासूमी हमदानी की। इसी तरीके से जब इनकलाब का ज़माना आया, इमाम खुमैनी का दौर था, इमाम खुमैनी जैसे जैसे इनकलाब के लिए राह हमवार कर रहे थे तो बहुत सारे उलमा को ऐसा महसूस हुआ कि बहुत तेज़ी से वो सफ़र कर रहे हैं और बहुत जल्दी इनकलाब के करीब जाना चाहते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि मामलात बिगड़ जाएँ और इनकलाब बरअक्स हो जाए और शियों का कुछ न कुछ तार हो जाए, इसलिए बाज़ उलमा ने उन्हें नसीहत की, बाज़ उलमा ने रोकने का मशवरा दिया और ये मुनासिब समझा कि अपनी रफ़्तार को थोड़ा सा कम कर दिया जाए। तो उनमें मुल्ला अली मासूमी हमदानी भी शामिल थे और उन्होंने ये इमाम खुमैनी से अर्ज़ किया कि आयतुल्लाह खुमैनी आप अबू ज़र की रफ़्तार से आगे बढ़ रहे हैं, आप बहुत जल्दी आगे बढ़ रहे हैं और बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा अपनी रफ़्तार को कम कीजिए। तो सामने से इमाम खुमैनी ने बड़े प्यार के साथ बड़ी मोहब्बत के साथ जवाब दिया, कहा कि मैं चाहता हूं कि सलमान भी अबू ज़र के साथ मिल जाए और सलमान भी उसी रफ्तार से आगे बढ़े। तो ये लकब उन्हें आयतुल्लाह खुमैनी की तरफ से भी नसीब हुआ। ये शख्सियत रखने वाले थे और उन्होंने इस अमल को बयान किया है और कई सारे लोगों के तजर्बे के अंदर ये बात आई है कि जब सय्यदा कायनात के वास्ते से दुआ मांगी गई है तो वो यकीनन पूरी हुई, बिलखसूस जब अय्याम फातिमिया है तो ज़्यादातर लोगों को जोड़ा जाए हज़रत फ़ातिमा ज़हरा के नाम के साथ। हमें इन अय्याम के अंदर किसी के ख़िलाफ़ कोई नारेबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, किसी के ख़िलाफ़ वो काम करने की ज़रूरत नहीं है कि जिससे इश्तेआल बढ़े। हम दो काम कर सकते हैं या ज़्यादा से ज़्यादा आप कहिए कि अगर हम ज़्यादा तफसील से बयान करें तो तीन काम कर सकते हैं। एक काम यह हो कि हम सियाह लिबास पहनने की कोशिश करें इन अय्याम में ताकि अगर कोई देखता है महसूस करता है, अगर कोई, वैसे तो बहुत सारे लोग देख लेते हैं समझ जाते हैं कि कोई ख़ास अय्याम चल रहे हैं, लेकिन अगर कोई पूछता भी है तो इतना जवाब दीजिए हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह की शहादत के अय्याम है। और बहुत ज़्यादा जज्बाती होने की और किसी के ऊपर टॉन्ट करने की और तंज करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अगर ये भी कह दे तो बहुत है कि हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह की शहादत के अय्याम,
फिर आप कहें कि रसूल अल्लाह की दुख्तर ने अख्तर के अय्याम है, बिनत रसूल के अय्याम है, सबसे ज़्यादा पैगंबर की लाडली बेटी, चहती बेटी, प्यारी बेटी के अय्याम है, नूरानी बेटी के अय्याम है, फिर मज़ीद और आगे बात बढ़ेगी तो फिर सैयदा के बारे में और बातें बयान की करने की फुर्सत मिलेगी। पहली चीज़ ये कि इंसान सियाह लिबास पहने, दूसरी चीज़ ये कि अपने पोस्टर्स के ऊपर, अपनी ज़बानों के ऊपर, अपने बच्चों के लिए भी कि जब भी वो बाहर जाएं तो ये लफ्ज़ हमेशा इस्तेमाल करें कि ये अय्याम शहादत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह के, ये ना कहें कि वफ़ात हज़रत फ़ातिमा ज़हरा, रहलत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा, ये अल्फाज इस्तेमाल ना करें, शहादत का लफ्ज़ इस्तेमाल कीजिए। और अलबत्ता शायद हमने पिछले लेक्चर के अंदर यह अर्ज़ किया था कि अरबी ज़बान में वफ़ात का लफ्ज़ भी वसी मफहूम रखता है कि जिसके अंदर शहादत का माना भी शामिल होता है, लेकिन उर्दू ज़बान में जब वफ़ात कहा जाता है तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका मतलब शहादत नहीं हुई थी, इसलिए शहादत के लफ्ज़ पर ताकीद कीजिए, शहादत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। और तीसरी बात यह है कि बीबी के नाम को ज़्यादा से ज़्यादा आम कीजिए, खुद नाम सैयदा कायनात इतना बाबरकत नाम है कि जो लेने वाला हो, चाहे अपना हो या गैर हो, खुद ब खुद वो सैयदा कायनात के मकतब पर आ जाएगा। मुझे बताइए जनाब हुर, हुर अलैहिस्सलाम बने तो किस नाम से बने हैं? एहतराम हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ने क्या मकाम दिया है जनाब हुर को कि इमाम सादिक, इमाम मासूम, हुज्जत खुदा, ये जुमले अदा करें कि बे अबी अंतुम व उम्मी तिबतुम। इमाम सादिक ये कह रहे हैं कि मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान हो जाए, ऐ शहदाए करबला तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए। वो मकाम हज़रत हुर अलैहिस्सलाम ने पा लिया। तो अगर कोई हज़रत फ़ातिमा के साथ मुत्तसिल हो जाता है तो फिर खुद ब खुद सारे अहले बैत के साथ मुत्तसिल हो जाता है, क्योंकि ये हलक़े वसल हैं मोहम्मद और आले मोहम्मद के दरमियान। सभी के साथ हज़रत फ़ातिमा के ज़रिए इंसान मुलहक कर देता है, मिला देता है। एक हालिया ज़माने का वाक़िया है और एक अच्छी किताब भी है, तहरीक फ़ातिमिया, तहरीक फ़ातिमी के नाम से उर्दू ज़बान में किताब मौजूद है, तहरीक फ़ातिमी। इस किताब का शायद ज़ाहिरन आखिरी वाक़िया ये वाक़िया है। कहते हैं कि अमेरिका के अंदर वॉशिंगटन में एक इमाम बारगाह से एक ईरानी आलिम वापस अपने घर की तरफ लौट रहे थे, रेड सिग्नल पर जब उनकी गाड़ी रुकी तो एक खातून, अमेरिका की खातून, उनकी गाड़ी के करीब आई और नॉक किया, और नॉक करने के बाद सवाल किया कि आर यू ईरानियन, आप ईरानी हैं क्या? उन्होंने कहा कि जी मैं ईरानी हूँ। अच्छा, ईरानी का मतलब पूरी दुनिया के अंदर ये होता है कि शिया भी है, ईरानी है नशिया है। तो कहा कि जी मैं ईरानी हूँ। तो कहा कि मेरा बच्चा बहुत बीमार हो गया है, बहुत मरीज़ है, और इतना मरीज़ है कि डॉक्टर ने इन्हें कह दिया है कि इसे ब्लड कैंसर है, ये बच नहीं सकता है। हमने डॉक्टरों को दिखाया है लेकिन डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है, आप कोई काम कीजिए, क्योंकि आप जिन हस्तियों को मानते हैं वो बड़ी बाबरकत हस्ती है, आप उन हस्तियों के वसीले से उन हस्तियों का नाम लीजिए ताकि मेरे बच्चे को शायद मुमकिन है कि परवरदिगार शिफा दे दे। इन्होंने कहा कि मैं डायरेक्ट तो ऐसे नहीं कह सकता कि बीबी का नाम लें या मौला हुसैन का नाम लें, इस तरीके से शिफा मिल जाएगी और कोई श्योरिटी दूँ या कोई गारंटी दूँ। लेकिन उन्होंने कहा कि इमाम बारगाह के अंदर मजालिस चल रही हैं, अय्याम फ़ातिमिया ही हैं, कहा कि मजालिस चल रही हैं, शब जुमा हमारे यहाँ पर तफसील के साथ मजलिस मुनक्किद होती है, हदीस किसा भी होती है, मजलिस भी होती है, मातमदारी होती है, लिहाजा आप माफ़ कीजिएगा, लिहाजा आप शब जुमा आइएगा। ये अगली ही रात वहाँ पर पहुँच गई अपने बच्चे को लेकर। जो जानते थे ईरानी आलिमदीन, उन्होंने इस्तकबाल किया, उन्होंने वेलकम किया, बिठाया, और जब मजलिस ख़त्म हुई तो उन्हें न्याज पेश की। तो न्याज पेश करने के बाद कहा कि ये न्याज आप अपने इस बच्चे को भी चखाइएगा, इसको भी दीजिएगा। इन्होंने कहा कि ये इसको ब्लड कैंसर है और डॉक्टर ने मना किया है कि ये कुछ खा नहीं सकता, इसको मैं कुछ दे नहीं सकती और ये कुछ खाता है भी नहीं। कहा कि नहीं, लेकिन फिर भी आप कुछ एक छोटा सा भी ज़र्रा आप नियाज़े इमाम हुसैन के से दे दीजिए, इंशाल्लाह उम्मीद है कि मौला के सदक़े से शिफा नसीब होगी। उस वक्त तो वो नहीं खिला पाई, लेकिन दो दिन के बाद वो खातून इमाम बारगाह पहुँची और रोते रोते पहुँची।
उस ईरानी आलिम दीन ने जब उसे रोता हुआ देखा तो समझ गए कि लगता है कि इस बेटे का इंतकाल हो गया है। आए करीब और उन्हें ताज़ियत पेश की, खुदा इंशाल्लाह गरीब का रहमत करे, खुदा हौसला दे, सब्र दे, इंशाल्लाह वो अच्छी जगह पर होंगे। तो खातून कहने लगी, आप क्या बात करें, मेरा बेटा जिंदा हो गया है, मेरे बच्चे। मेरे बच्चे को शिफा मिल गई है। और ऐसे ही शिफा मिली कि जब मैं अपने बच्चे को लेकर गई है लेकर गई हूं और न्याज मैंने आपसे ली हुई थी, तो जब मैं अपने घर में पहुंची तो मैंने कुछ कोशिश की कि जर्रा बराबर भी उसके मुंह दहन में चले जाए तो काफी है। जैसे ही वो उसके दहन में गया, गोया उसके बदन के अंदर एक एनर्जी आ गई और इतना जल्दी उसके अंदर रिकवरी पैदा हुई कि बहुत जल्दी ठीक हो गया और अपने पैरों पर खड़े होने के काबिल हो गया। यहां तक कि मैं इन्हीं दिनों के अंदर उसे डॉक्टरों के पास लेकर गई और डॉक्टर के पास लेकर जाकर कहा कि भाई आपने तो कहा था मेरे बच्चे को ब्लड कैंसर है, ये तो ठीक हो गया है, तो सेहतमंद हो गया है। तो डॉक्टरों ने उसकी पुरानी रिपोर्ट्स पढ़ी और इस बच्चे को देखा, कहा कि लगता है हजरत ईसा ने इसे शिफा दे दी है। लेकिन ये समझ गई कि हजरत ईसा ने नहीं, हजरत ईसा भी जिस दर पर आकर गिदाई करें, हजरत ईसा भी जिस घर पर आकर फकीरी करें, उस घरवाली ने इसे शिफा दी है। और फिर पूरे वाक़े को उन्होंने उस इमाम बारगाह में माइक पर आकर बयान किया कि क्या हुआ था, मेरा बच्चा कैसे था, किन मराहिल से गुजरा और फिर कैसे उसे शिफा मिली। तो ये मामूली हस्तियां नहीं हैं और वाकई इतनी ये पाक हस्तियां हैं, कमाल है, और हमारे लिए इतने बड़े फख्र की बात है कि कैसे मुमकिन है कि लोग सैयदा कायनात के नाम पर पहुंचते हैं और फौरन से मकतब पे सैयदा पर आ जाते हैं। कैसे होता है कि लोग नियाज़े इमाम हुसैन चखते हैं और फौरन से इमाम हुसैन के मकतब पर आ जाते हैं, ये कैसे होता है? ये होता इसलिए है क्योंकि खुद शख्सियत हजरत फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा, खुद जिंदगी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इतनी पाक और पाकीज़ा और इतनी नूरानी है कि एक धब्बा भी उनकी जिंदगी में मौजूद नहीं है। जैसे लोग तसव्वुर करते हैं इन पाक हस्तियों का और इन शख्सियतों के बारे में सुनते हैं, फौरन से मुत्तसिल हो जाते हैं इनके साथ। इनकी जिंदगी इतनी पाक साफ है, इंसान तामुल उस वक्त करता है कि जब इनके अंदर भी, अपने बुजुर्गों के अंदर भी खराबियां देखेगा, भाई इनके अंदर भी तो क्या ऐब, इससे थोड़ा सा तामुल करता है कि इनका मकतब कैसा है, इन्होंने क्या डिफाइन किया है। लेकिन जब इनकी पूरी शख्सियत देखता है, इतनी पाक साफ शख्सियत है, फौरन से मुत्तसिल हो जाता है इंसान इनकी बारगाह। बस अजीज़ों, मेरा वक्त ख़त्म हो गया और बहुत से और आरइस थे जो मुझे बयान करने थे, बिलखसूस जनाब सैयदा कायनात की इस दिवाजी ज़िंदगी से मुतालिक। लेकिन आखिर में मुझे कहा गया था और बहरहाल तामिल हुकुम के अंदर मैं आपकी खिदमत में मसाइब के चंद जुमले पेश करना चाहूँगा कि वही सैयदा कायनात की ज़िंदगी बड़ी पाक साफ ताहिर और मुताहिर गुजरी। एक वक्त वो आया कि बाबा के बाद कहने लगी कि सुब्बत अलैया मसाइबुन लौ अन्नहा सुब्बत अलल अय्याम सिरन लयालिया। बाबा आपके जाने के बाद इस उम्मत ने वो मजालिम ढाए हैं कि अगर वो मजालिम मेरे बजाय दिन पर पड़ते तो दिन रातों में तब्दील हो जाते हैं। ये सैयदा कायनात की ये जो सीरत है, ये भी हमें सुन्नत के तौर पर नसीब हुई है कि बाप के चले जाने के बाद रोना ये बिदअत नहीं है, ये सुन्नत जहरा है। जो दुनिया से चला जाए उस पर रोना बिदअत नहीं होता, ये सुन्नत है, ये फातिमा जहरा की सुन्नत है, ये अली इब्न हुसैन सैयद सज्जाद की सुन्नत है कि जो दुनिया से चला जाए उस पर रोया जाता है। सैयदा कायनात रोती रही लेकिन एक वक्त वो भी आया कि जब बीबी के माल को गस्प कर लिया गया और बीबी खुतबा देने के लिए पूरे हिजाब के साथ दरबार में तशरीफ लाई, देखा कि अब मस्जिद पर वो मौजूद है कि जो मस्जिद मेरे लिए खाली नहीं करता, मेरे एहतराम में खड़ा भी नहीं होता। लेकिन सैयद कायनात ने पूरे एहतराम के साथ और पूरे तहम्मुल के साथ अपने खुतबे को बयान किया और उस खुतबे का एक जुमला ये भी था कि खुदा की कसम में झूठ नहीं बोलती, मैंने अपनी जिंदगी में कभी झूठ नहीं बोला। और उसके बाद सारे मतालिब को बयान करना शुरू किया, कुरान की आयतों को बयान करना शुरू किया, लेकिन बिलाखिर उस शख्स ने सैयदा को उनका हक ना दिया और बीबी बगैर हक वापस लिए ही अपने घर की तरफ लौटी। लेकिन जब लौटी है तो अब कमर शिकस्ता हो गई है,
अब चेहरा झुक चुका है, अब कमजोरी आ गई है, ज़ईफ़ी आ गई है। बाबा रसूल खुदा आप होते थे तो मेरा हक मुझे फौरन दे दिया करते थे। ये क्या ऐसा शख्स है कि मैं अपने हक का तकाजा कर रही हूँ फिर भी ये देने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन मैं कहूंगा ऐ बीबी, ये मदीने का दरबार है जहां पर आप गई हैं, तो सिर्फ बगैर हक लिए वापस आई हैं। वो शाम का दरबार होगा जहां आपकी बेटी आपकी तरह ही दरबार में जाएंगी। उन्हें भी हक ना दिया जाएगा, लेकिन वो जाएंगी तो हसन हुसैन के साथ नहीं जाएंगी, वो सरे हुसैन के साथ जाएंगी। वो जाएंगी तो हिजाब के साथ ना जा सकेंगी, बेमखना और चादर जाने पर मजबूर। और जब वो वापस आएंगी तो ताजियानों के साथ वापस आई। सैयदा कायनात घर में पहुंच गई और ये कुछ आखिरी अय्याम सैयदा कायनात ने बिस्तर ही पर गुजारे। जाहिर सी बात है कि जिसका बाजू वर्म शुदा हो, जिसकी पसलियां टूट चुकी हो, जिसका पहलू शिकस्ता हो, वो कैसे खड़े हो सकता है। लेकिन रिवायतें बड़ी अजीब है, आखिरी दिन की रिवायत यह है कि सैयदा कायनात खड़ी हो गई। सैयदा कायनात खड़ी हो गई और जनाब फिजा ने देखा कि आज बिनते रसूल ने बहबूद पा लिया है, आज कोई ताकत महसूस हो गई है। आप जानते हैं कि आज आखिरी दिन है, लेकिन जनाब फिजा तो नहीं जानती थी, समझ रही थी कि अभी सैयदा कायनात और जिएंगी। देखा कि बीबी खड़ी हुई, एक हाथ से दीवार को पकड़ा, दूसरे हाथ से अपने बदन मुतहर को पकड़ा और उसके बाद घर की सफाई करने लगी। घर की सफाई करने के बाद अपने बच्चों के कपड़ों को धोने लगी। बच्चों के कपड़ों को धोने के बाद बच्चों के लिए खाना तैयार किया। जनाब फिजा ने अर्ज किया, ऐ बिनते रसूल, हम मौजूद हैं, हम खिदमत करेंगे, आप तशरीफ फरमा हो जाइए। जनाब फिजा से फरमाने लगी, ऐ फिजा, मुझे महसूस होता है कि आज मेरी बाबा से मुलाकात होने, बस मेरे सीने में ताकत नहीं, मैं आखिरी लफ्ज और आखिरी फिक्र अदा कर रहा हूँ। मैं कहूंगा ऐ बीबी, आपको अपने जाने के बाद हसन हुसैन के खाने का कितना ख्याल था कि मेरे बच्चे भूखे ना रहे। लेकिन आप करबला में आती तो देखती कि आपके हुसैन 3 दिन के ना सिर्फ भूखे मारे गए बल्कि 3 दिन के प्यासे शहीद किए। शिमर का कुन खंजर था और हुसैन का हलकों में खुश्क। الا ولعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون। पालने वाले हमारे इस खलीस इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हमारे गुनहगार आँखों से जो आंसू बहे और रुमाल हजरत सैयदा कायनात में जगह नसीब फरमा। बिहक फातिमा तवाबीहा व बालिहा व बनीहा, तमाम हाजरीन मजलिस की जायज़ शरई हाजात को पूरा फरमा। बानियान मजलिस बिलखसूस इस इदारे से जितने भी जुड़े हुए अफराद हैं, परवरदिगार उन तमाम की तौफीकात खैर में इजाफा फरमा, उन्हें ज़मीनी और आसमानी आफात से महफूज फरमा, उनके रिस्क मादी और मानवी में इजाफा फरमा। पालने वाले जो मरीज़ हैं बिहक फातिमा ज़हरा, उन्हें शिफाए कामल और आजला नसीब फरमा। बेरोज़गार मोमिन को बरसर रोज़गार फरमा, जो बरसर रोज़गार उनके रोज़गार में बरकत वसत व कसरत नसीब फरमा। परवरदिगारा हज़रत ज़हरा का, उनकी पाक औलाद का, कौसर क़ुरान का वास्ता, बे औलाद मोमिन को औलाद सालेह और नरीना नसीब फरमा। साहिबान औलाद को अपनी औलाद के चित्र बिकने की तौफीक अता फरमा। पालने वाले ज़िंदगी और मौत मोहब्बत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा के साथ नसीब फरमा। उनकी सीरत पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा। उनकी शफात से बहरामन फरमा। पालने वाले कब्र की पहली रात पंजतन पाक के अनवार की ज़ियारत नसीब फरमा। मौत की पहली घड़ी मौला मुत्तकियान की ज़ियारत नसीब फरमा। और परवरदिगारा
حضرت حجت ابن الحسن کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے عاشقین محبین سچے چاہنے والے اور ماننے والوں میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك يا ارحم الراحمين۔